खोलिए आराम से, ऐसे इसके लॉक होते हैं वो बाहर निकाले हमने, उसको उठाएंगे। उसके बाद ये नोज़ल के कल्पर खोलने हैं, उसको थोड़ा बाहर निकालना, लॉक को थोड़ा प्रेस करके यहाँ से भी खोल सकते हैं। ये वाले लॉक भी खोलने हैं। 1,00,000 किलोमीटर के बाद में कंपलसरी है टाइमिंग चेन और रोकर गाइड को चेंज करना। तो लेकिन इस गाड़ी में 1,00,000 से पहले ही एक टाइमिंग चेन कट गई है। तो करते हैं इसको टाइमिंग चेन चेंज। तो बाहर निकालने के बाद इसको साइड में रखना है। इस नंबर के नट से इसको ऊपर वाली जो कैप है, सेंसर है ये नोजल का, इसको ऐसे धीरे से आराम से निकालना है। ऐसे ऐसे आराम से खोल के इसको वापस डालना है ऐसे, और इसको साइड में रखना है। इसके ऊपर ये वॉशर लॉक है, ये है इसका पुलर, जो कि इसको ऊपर रखना है आराम से। ये नोजल बहुत सीज है। अब ये पुलर की मदद से हम इसको निकालेंगे। पुलर को इस तरह फिट करना है। कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, क्योंकि बहुत नोज़ल जो है बहुत कॉस्टली होती है, बहुत महंगी नोज़ल है, तो इसलिए बड़े आराम से खोलना है इसको। ऐसे इस तरह इसको निकालना है, क्योंकि बहुत चीज़ है। बहुत बार इसको बहुत बार खींचने के बाद फाइनली नोज़ल निकल गया इस तरह। तो इसको अब धीरे से खोलना है, आराम से खोलना है, आराम से एक एक करके नोज़ल खोलनी है और एक एक करके उसको बंद करना है। जैसा कि स्विफ्ट डीजल है, डीजल वर्जन गाड़ी है, इसमें हम टाइमिंग चेन और रोकर चेंज करने वाले थे। इसमें ऑलमोस्ट ये जो टाइमिंग चेन थी पूरी कट चुकी थी और रोकर पूरे ख़राब हो चुके थे। अब हम नए डालने वाले हैं। ये रही टाइमिंग चेन, MGP की है ये 01। ये है रोकर एंड गाइड, क्योंकि ये MGP का है। दूसरा है इसका ये बुलेट, ये वाले ये हमें सब चेंज करने हैं। आर्म रोकर जो हमको आपको खोल के दिखाएंगे, और एक वाल जो कि हमें यहाँ पे फिट करने होते हैं। ऐसे एक, ऐसे 2, 3। ये 1,00,000 किलोमीटर के बाद चेंज हाइड्रोलिक होता है। ये वाला जो है इधर ऊपर से प्रेस होता है, ये इसके प्रेस नीचे आता है। रोकर आर्म MGP का है, तो ये इसके ऊपर डालना पड़ता है ऐसे, इसके ऊपर। इसमें एक लॉक दिया होता है, ये वाला ये लॉक होता है। इसके ऊपर बंद इसको प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक लॉक होगा ऐसे। तो भैया कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद बिठाएंगे हम केम को, जैसे कि टेपर्ड कवर लगाना ऊपर, कवर इसका वो लगाएंगे। ये टेपर्ड, ये जेन एक तरह का हेड गैस्केट होता है, टेपर्ड कवर का गैस्केट होता है, ताकि यहाँ से लीकेज ना हो। तो ऊपर से बिठाना है इसको, टेपर्ड कवर को। उसके बाद ये जो रोकर हमने चेंज किया, इनको थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ऐसे ऊपर से हर एक को। सबसे ज़रूरी बात है, ये टेपर्ड कवर इसके ऊपर बिठाने से पहले ये जो होल है, ये जो टाइमिंग मार्क का है, ये वाला ये जो कट दिया हुआ है, इस कट को हमें इस सुराख के बराबर रखना है। जैसे यहाँ मैंने रख दिया ऐसे, ये वाले होल को जो यहाँ पे कट दिया है, इस कट को इस सुराख के बराबर रखना है ऐसे। जहाँ से मैंने ये सुराख वाला है, ये इस सुराख के बराबर रखना है, जो यहाँ से दिखता है इधर। ये वाले कट को इस सुराख के बराबर रखना है, जो यहाँ से सुराख है ऐसे इसके बराबर रखना है। यहाँ से भी आएगा इस सुराख के बराबर। यहाँ भी कट दिया हुआ है, ये देखिए यहाँ भी कट है, इसको इसके बराबर रखना है, ठीक है। दोनों सुराख के बराबर आ गया ये होल, टाइमिंग मार्क है ये। उसके बाद ये बिठाएंगे हम इसके ऊपर। ये इसके ऊपर बिठाने के बाद इसके बीच वाले ये 13 नंबर के बोल्ट है, पहले ये लगाने हैं ऐसे। इसमें 13 नंबर बोल्ट लगाने के बाद ये 10 नंबर, इसमें सबसे थोड़ा लंबा होता है ये वाला, तो इसको यहाँ पे लगाना है
बाकी सेम बोल्ट होते हैं सारे, बाकी सब सेम है। ये यहाँ पे 10 नंबर करेंगे, मैं कर रहा हूँ ऐसे, जोर नहीं लगाना है, इसके बराबर करना है। और बोल्ट जो आराम से चढ़ना चाहे, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी। 10 नंबर के बोल्ट बराबर हो गए तो इसके बाद ये 13 नंबर बोल्ट पहले हम टाइट करेंगे। 10 नंबर बोल्ट टाइट करेंगे बस। टेपर्ड कवर का हमारा फिटिंग हो गया। इसके अंदर 2 केम होते हैं। अब हमें टाइमिंग चेन लगानी है। ये हमारी बस टाइमिंग चेन है MGP, लेकिन ध्यान रहे लोकल चेन इसमें नहीं लगती है, कोई भी पार्ट्स में लोकल नहीं लगाना है। मेरा टाइमिंग चेन जो कि बहुत ही ईजी है, यहाँ से लगाना है। इसमें पहले नीचे से लगानी है इस पोर्ट से, और यहाँ पे इसके ऊपर लगाएंगे बस इस तरह। ये टाइमिंग चेन लगानी है, ठीक है। तो अब इसकी गाइड लगाएंगे। यहाँ पे इसकी टाइमिंग नहीं है, टाइमिंग बाद में होगा इसका। ये ऐसे होता है फ्री में, ऐसे डालो। टाइमिंग चेन लगाने के बाद इसमें यहाँ टाइमिंग गाइड होता है, ये यहाँ पे, ये भी हम दोनों चेंज करेंगे क्योंकि इसमें स्क्रैच लगे हुए ख़राब है। तो ये नया वाला है, टाइमिंग गाइड इसको बोलते हैं। ये भी MGP का है। ये देखिए ज़्यादा महंगा नहीं है, 200-250 का है। ये लगाएंगे यहाँ पे वाला जो इस साइड में लगेगा टाइमिंग एडजस्ट की तरफ, इसको लीवर टाइमिंग चेन बोलते हैं। जो कि ये है, इसके साथ में लगता है एडजस्टर, जो कि चेन को पुश करता है, चेन को खींचता रहता है। ये वाला, ये भी हमने MGP का डाला नया वाला। ये यहाँ पे लगेगा इस तरह। ये उसको एलन की का बोल्ट लगता है नीचे से, ये वाला यहाँ पे एलन की लगता है। इसको टाइट करना है यहीं पे। और यहाँ पे एडजस्टर लगता है, जो कि ऑलरेडी हमने खोला नहीं, इसको हमने यहीं पे लॉक किया हुआ है। यहाँ पे 10 नंबर के 2 बोल्ट है, इनको टाइट करना है पहले। किसे हमने बंद टाइट किया इसको यहाँ बोल्ट पे, यहाँ 10 नंबर के 2 बोल्ट लगाए। उसके बाद हमें ये एडजस्टर खोलना है, ऐसे इसका लॉक बाहर निकालना है, खोलना है। तो इससे ये टाइमिंग चेन टाइट हो जाएगी। ऐसे हो गया कंप्लीट। लेकिन ये टाइमिंग नहीं है अभी, इसके बाद इसके ऊपर कवर लगेगा, कवर के बाद टाइमिंग होगी। पूरे बोल्ट को हमने टाइट भी किया। अब इसके बाद ये क्रैंक बोल्ट है, यहाँ से ये पुली जो हमने लगाई। लेकिन इसका ध्यान रखना है, ये जो बोल्ट है ये उल्टी चूड़ी का होता है। जैसे ये एंटी क्लॉकवाइज टाइट होता है, जैसे हम आम बोल्टों को राइट साइड घुमा के टाइट करते, इसको लेफ्ट साइड घुमाना है एंटी क्लॉकवाइज। ये इसी पर है, उधर से फिर बाद में हमें लॉक करना है। लॉक करने के बाद ये बोल्ट टाइट होगा तो अंदर से टाइमिंग हो जाएगी, वो भी हम आपको दिखाएंगे। इसके बाद हमें वाटर बॉडी यहाँ पे फिट करनी है। तो क्योंकि ये पुरानी वाटर बॉडी ख़राब है इसका अपना, ये देखिए बिल्कुल शोर कर रहा है। 1 लाख पे वैसे भी ये चेंज करनी पड़ती है, तो अभी करते हैं इसको चेंज। ये वाटर बॉडी MGP की 17400M 86J31 वाटर पंप है ये, क्योंकि 1 लाख से चेंज होता है। चलाएंगे वाटर पंप इसको। वाटर बॉडी फिट करने के बाद हमने इसको एडजस्टर लगाया, ये भी फिट किया। ये बोल्ट भी हमने LG का बोल्ट है, ये भी टाइट किया। उसके बाद हम इस पर लगाएंगे ये फेन बेल्ट, जिसको डैम बेल्ट बोलते हैं। इसको लगाने की आसान तरीका है, ऐसे ठीक है। और यहाँ से ऐसे वापस लाना है, इस तरह से या ऐसे इसके ऊपर से लेना है इस तरह। और यहाँ डैम पे ऐसे हाथ रखना है करता, और इस एडजस्टर को अपनी तरफ 15 नंबर से खींचना है। लगा यहाँ इधर डैमू के ऊपर जाएगा। इसके बाद इसको छोड़ना है। और अब आया इसमें टाइमिंग करने की बारी, जो कि हमें इस तरह से यहाँ से ये नट को खोलना है, ये वाले नट को इधर से खोलना है।
18 नंबर पाने से इसको घुमाना है। अगर घुमाना होगा यहाँ से जो सुराख आपको दिखता है, ये वाला जो सुराख में दिखा रहा था, उसको मैच करना है इस एलेंकी से। ये वाली एलेंकी इसमें डालनी है और वो जो निशान था उस पर लगाना है इसको ऐसे। एलेंकी से इसको कांटे में डालनी है ऐसे, और नीचे से इसमें ये और एक एलकी जाएगी। यहाँ से एक सुराख है जो मैंने खुला रखा है, ये वाला इसमें डालना है। फ्लाईव्हील के सेंटर में एक सुराख होता है, उसमें ये वाली एलकी जो है डालनी है, ये वाली। जैसे हमने डाला इसमें, तो ऊपर से आपको दिखाने के लिए मैंने कैमरा भी खुला रखा है। तो ये वाला सुराख है जिसमें एलकी जाएगी, इसमें एलकी को लॉक करना है, और ऊपर से वो ऊपर वाली हेड में एलकी को लॉक करना है, जैसे मैंने यहाँ पे किया है। ये वाली एलकी को लॉक किया मैंने। तो उसके बाद ये वाला 14 नंबर जो नट है उसको टाइट करना है, जो इधर ये वाले नट को अब पूरी तरह से टाइट करना है, लेकिन एंटी क्लॉकवाइज टाइट करना है इसको। बस ये हो गई इसमें टाइमिंग। तो इसके बाद करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। फाइनली हमारा काम हो गया। ये है डीजल स्विफ्ट, इसमें हमने ऑयल चेंज, हेड के लिफ्टर, टाइमिंग चेन, फैन बेलेट सब कुछ चेंज किया। तो अब करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। तो देखते हैं, करो स्टार्ट। ये हमारी गाड़ी स्टार्ट। ओके, धन्यवाद।